रात का समय, मैं गांव की ओर धीरे धीरे चलते हुए, हल्की घबराहट और उत्सुकता चेहरे पर। दोनों पप्पी एक घर के बाहर रुकते हैं। हवा में उड़ती गर्म रोटी और सब्जी की खुशबू, पप्पी के चेहरे पर हैरानी और लालच। पप्पी धीरे से घर के पास जाते हुए अचानक दो गांव वाले उन्हें देख लेते हैं। गांव वाले डरा नहीं रहे, बस रोकते। गांव वाले पप्पियों को घेर कर हल्की फुल्की डांट समझा रहे हैं। पप्पी सिर झुकाए शर्मिंदा हुए नीचे बैठे हैं। दोनों पप्पी एक पेड़ के नीचे बैठे हुए सोचते हैं। उनकी आंखों में पछतावा, चेहरे पर मासूमियत थी। अगले दिन सुधार। दोनों पप्पी गांव वालों के खेत और घरों में मदद करते हुए, गांव वाले मुस्कुराकर उन्हें धन्यवाद कहते हुए। दोनों पप्पी एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हुए गांव वालों का प्यार लेकर जंगल